हेलो गाइज, तो क्या आपको ये मोबाइल पर ऐसा मैसेज शो हुआ है क्या? जैसे कि हम रील्स देख रहे थे और देख सकते हैं कि मैसेज मेरे मोबाइल पर भी शो हुआ है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि यह मैसेज सरकार द्वारा भेजा गया है। तो आपको क्यों डरने की जरूरत नहीं, वो हम आपको बताते हैं। तो अगर आपको इंग्लिश पढ़ने आता होगा तो इंग्लिश पढ़ के समझ सकते हैं। अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको ट्रांसलेट करके दिखा रहे हैं। तो ट्रांसलेट हो गया, देख सकते हैं दोस्तों क्या लिखा हुआ है। यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्ट सिस्टम के माध्यम से भेजा गया है। मतलब कि ये सरकार के द्वारा भेजा गया है। देख सकते हैं कि हम लिख कर सर्च कर दिए हैं और आप पढ़ सकते हैं कि क्या है।